पढ़ने की आदत डालो, जल्दी उठने की आदत डालो, जोर से बोलने की आदत डालो, सुबह व्यायाम करने की आदत डालो। गाइस, इस प्रकार के सेंटेंसेस अक्सर हम हमारी डे टू डे लाइफ में न जाने कितने बार इनका यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने जा रहा हूँ कि इंग्लिश में कैसे बोला जाता है। गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे एक वर्ड है जो हर जगह यूज़ किया जा रहा है, आदत डालो। यहाँ पे बताया जा रहा है कि किसी काम को करने की आदत डालो, पढ़ने की आदत डालो, सोने की आदत डालो, व्यायाम करने की आदत डालो, पैसे बचाने की आदत डालो। गाइस, इस प्रकार के सेंटेंस के लिए जो स्ट्रक्चर होता है वो है गेट यूज्ड टू प्लस वर्ब में ing प्लस अदर वर्ड। तो यहाँ पे गाइस कुछ एग्जांपल्स लेते हैं ताकि इसे और भी बेहतर तरीके से सीख सके। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पढ़ने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू रीडिंग, गेट यूज्ड टू रीडिंग। जल्दी उठने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू वेकिंग अप अर्ली, गेट यूज्ड टू वेकिंग अप अर्ली। जोर से बोलने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू स्पीकिंग लाउडली, गेट यूज्ड टू स्पीकिंग लाउडली। सुबह व्यायाम करने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू एक्सरसाइज इन द मॉर्निंग, गेट यूज्ड टू एक्सरसाइज इन द मॉर्निंग। ठीक से सुनने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू लिसनिंग प्रॉपर्ली, गेट यूज्ड टू लिसनिंग प्रॉपर्ली। जल्दी सोने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू स्लीपिंग, गेट यूज्ड टू स्लीपिंग। काम करने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू डूइंग वर्क, गेट यूज्ड टू डूइंग वर्क। पैसे बचाने की आदत डालो, गेट यूज्ड टू सेविंग मनी, गेट यूज्ड टू सेविंग मनी। चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं भुला सकता, चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं मार सकता, चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा, चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं बुला सकता। गाइस, इस प्रकार के सेंटेंसेस हम अक्सर हमारी डे टू डे लाइफ में न जाने कितने ही बार इनका यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि इंग्लिश में कैसे बोला जाता है। गाइस, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो एक वर्ड चाह कर भी, राइट, ये हर जगह कॉमन है। तो इस जैसे हम किसी को कहते हैं ना, चाह कर भी तुम यह काम नहीं कर सकते, चाह कर भी मैं वहाँ नहीं जा सकता, चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं भुला सकता। गाइस, इस प्रकार के सेंटेंसेस को बोलने के लिए जो स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं वो है कंप्लीट सेंटेंस प्लस इफ़ आई वांट टू। यहाँ पे इफ़ आई वांट टू कॉमन है, ये हर जगह यूज़ होगा। और ये रही सेंटेंस की बात, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा टेंस में कहना चाह रहे हो। तो चलिए गाइस, यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स रहते हैं ताकि इसे और बेहतर तरीके से सीख सके। चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं भुला सकता, आई कांट फॉरगेट यू इफ आई वांट टू, आई कांट फॉरगेट यू इफ आई वांट टू। यहाँ कांट की जगह कैन नॉट का भी यूज कर सकते हो, दोनों ही करेक्ट है। नेक्स्ट, चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं मार सकता, आई कांट बीट यू इफ आई वांट टू, आई कांट बीट यू इफ आई वांट टू। चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा, आई विल नॉट लेट यू गो इफ आई वांट टू, आई विल नॉट लेट यू गो इफ आई वांट टू। चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं बुला सकता, आई कांट इन्वाइट यू इफ आई वांट टू, आई कांट इन्वाइट यू इफ आई वांट टू। चाह कर भी मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा, आई विल नॉट टेल यू इफ आई वांट टू, आई विल नॉट टेल यू इफ आई वांट टू। बात बात पर चिल्लाओ मत, तुम बात बात पर गुस्सा क्यों हो जाते हो, वह बात बात पर रोने लगती है, वह बात बात पर हंसती रहती है। गाइस, इस प्रकार के सेंटेंसेस अक्सर हम हमारी डे टू डे लाइफ में न जाने कितने ही बार इनका यूज़ करते हैं, या आप लोगों ने सुना भी होगा और कई बार इसका यूज़ भी किया होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ कि इन्हें इंग्लिश में कैसे बोला जाता है। गाइस, इन्हें बोलने के लिए इंग्लिश में हम ऑन एवरी सिंगल मैटर का यूज़ करते हैं। ये उस सेंस में किया जाता है जब हमें बोलना होता है बात बात पर या हर एक बात पर, दोनों का सेम सेंस होता है, बस कहने का फ़र्क होता है। तो चलिए गाइस, इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर जान लेते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे सेंटेंस, कंप्लीट सेंटेंस, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको बोलना क्या है। उसके बाद लिखेंगे ऑन एवरी सिंगल मैटर या फिर ऑन एवरी मैटर, दोनों में से आप किसी का भी यूज़ कर सकते हो, दोनों का सेम सेंस होता है। तो चलिए गाइस, यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स लेते हैं ताकि इसे और बेहतर तरीके से सीख सके। बात बात पर चिल्लाओ मत, डोंट शाउट ऑन एवरी सिंगल मैटर, डोंट शाउट ऑन एवरी सिंगल मैटर। तुम बात बात पर क्यों गुस्सा हो जाते हो, वाई डू यू गेट एंग्री ऑन एवरी सिंगल मैटर, वाई डू यू गेट एंग्री ऑन एवरी सिंगल मैटर। वह बात बात पर रोने लगती है,
She starts crying on every single matter. She starts crying on every single matter. वह बात बात पर हंसती रहती है, मतलब वह बात बात पर हंसती रहती है. She keeps laughing on every single matter. She keeps laughing on every single matter. उसकी मम्मी बात बात पर चिंता करती है. His mother worries on every single matter. His mother worries on every single matter. बात बात पर मत पूछो. Don't ask on every single matter. Don't ask on every single matter. बात बात पर मत बहस करो. Don't argue on every single matter. Don't argue on every single matter. हमें बात बात पर चिंता नहीं करनी चाहिए. We should not worry on every single matter. We should not worry on every single matter. देखते ही देखते वह गायब हो गया. देखते ही देखते वह भाग गया. देखते ही देखते उसने काम कर दिया. देखते ही देखते उसे प्यार हो गया. तो गाइस इस तरह के सेंटेंस को इंग्लिश में कैसे बोला जाता है और इसके लिए कौन से स्ट्रक्चर का यूज़ किया जाता है आइए देखते हैं. तो इसके लिए जो बोला जाता है वो इंग्लिश में फ्रेज है इन नो टाइम, जिसका हिंदी मीनिंग होता है देखते ही देखते. तो चलिए इसका कंप्लीट रूल जान लेते हैं. तो सबसे पहले बोला जाएगा कंप्लीट सेंटेंस, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है. ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको बोलना क्या. उसके बाद में बोला जाता है इन नो टाइम, जिसका मीनिंग होता है हिंदी मीनिंग देखते ही देखते. तो चलिए यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं ताकि इसे और बेटर तरीके से सीख सके. देखते ही देखते वह गायब हो गया. He disappeared in no time. He disappeared in no time. देखते ही देखते वह भाग गया. He failed in no time. He failed in no time. देखते ही देखते उसने काम कर दिया. He did work in no time. He did work in no time. देखते ही देखते उसे प्यार हो गया. She fell in love in no time. She fell in love in no time. देखते ही देखते वह मुझे पसंद आ गई. I liked her in no time. I liked her in no time. देखते ही देखते वह अमीर हो गया. He became rich in no time. He became rich in no time. तो गाइस आज के लिए बस इतना ही. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन टेक केयर एंड कीप प्रैक्टिसिंग. हैव अ फन.